वंदे मातरम गोविंद जी। आप सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। आपसे मैंने जो मेरे को सांस लेने में तकलीफ़ हो रही थी और खांसी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी, तो मैं ये रिकॉर्डिंग इसलिए करके भेज रहा हूँ ताकि किसी साथी को आयुर्वेद के ऊपर पूर्णतः मतलब विश्वास हो सके और वो पूरा संकल्प शक्ति के साथ में इसको प्रयोग करें। तो मैं जहाँ तक हो सकता है, बिल्कुल लास्ट आ जाए तो कुछ कह नहीं सकता, लेकिन जहाँ तक हो सकता है वहाँ तक प्रयास करता हूँ आयुर्वेद का पालन करने के लिए। तो मेरे को पिछले 1 महीने से होता था कि हर सप्ताह में 2 से 3 दिन खांसी हो जाती थी, क्योंकि मैं जैसे सुबह जब नाश्ते में ये केले, भुना हुआ चना, ये सब लेता था, तो इसके कारण से मेरे को मतलब खांसी होती थी। तो इसके बाद फिर मैं एक बीच बीच में होता था कि पहले दिन खांसी शुरू हुई सोमवार को, मंगलवार बुधवार को मेरे को फिर उसमें से मतलब सांस लेने में थोड़ी तकलीफ़ होती थी। फिर इस बार जो पिछला सप्ताह था उस समय तो मेरे को इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि मेरे को जो काली मिर्च और शहद लेने से ठीक हो जाती थी तो वो हुई नहीं, और मेरा बिल्कुल दम घुटने लगा था। तो फिर मैंने आपको संपर्क किया, तो आपने मेरे को कुछ जो आयुर्वेदिक उपचार बताए, जैसे कि हल्दी और काली मिर्च 2-2 चुटकी लेकर उसको 1 कप पानी में उबाल कर काढ़ा बनाकर गरारे करने के लिए और कुछ मात्रा में पीने के लिए। इससे मेरे को काफ़ी आराम मिला। रात में दूध के साथ अपने बादाम और काली मिर्च डाल कर लेने के लिए बोला, वो मैंने प्रयोग किया। और आपने बताया कि जैसे मेरे जो उस समय के लक्षण थे, तो उससे निमोनिया के शुरुआती लक्षण के हिसाब से आपने बताया कि सरसों तेल में लहसुन अजवाइन मेथी पकाकर और इसे तेल से छाती पीठ की मालिश करनी है, और अजवाइन या नमक या रेत की पोटली से मतलब गर्म सिकाई करनी है। तो इस तरीके से मतलब मेरे को काफ़ी उस समय तकलीफ़ हो रखी थी। आपके बताए हुए उपचार से मैंने अपना जो ये आपका ट्रीटमेंट जो प्रयोग किया उससे मेरे को बहुत अच्छा परिणाम मिला, और आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। तो अभी इसलिए मैं ये रिकॉर्डिंग करके भेज रहा हूँ ताकि अन्य जो साथी हैं वो भी आयुर्वेद के ऊपर अच्छे से विश्वास करें। हो सकता है 1 दिन 2 दिन ज़्यादा लग सकता है, लेकिन वो आयुर्वेद का जो उपचार है वो सफल है और बिल्कुल मतलब जड़ से ख़त्म करता है बीमारी को, दबाता नहीं है। एलोपैथी सिर्फ दर्द ख़त्म करती है, बीमारी ख़त्म नहीं करती है। तो ये मैसेज मैं सभी को देना चाह रहा हूँ, तो इसके लिए मैं ये रिकॉर्डिंग करके भेज रहा हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम। अमर बलिदानी भाई राजीव दीक्षित जी की जय।